दिव्य रूप का दर्शन वसु अश्विनी रुद्र न्यारे आज दिखाता हूँ मैं सारे परंतु सच ये जो बतलाए देख न कोई इन नैनों से पाए ये मुश्किल आसान हूँ करता दिव्य चक्षु प्रदान हूँ करता दिव्य आँखों की रच के माया परम अलौकिक रूप दिखा अद्भुत बातें गंध युक्त परिधान के तन पर सजे थे बहुत आभूषण उन पर देव आनंद आश्चर्य मही थे सूरज जैसे चमके कई थे अर्जुन देख चकित हुए भारी दिव्य सर्प की छवि थी न्यारी ब्रह्म देव कमलासन देखे दिव्यमान सिंहासन देखे सनातन धर्म के रक्षक कांति मानते पाप के भक्षक अर्जुन बोला है प्रभु प्यारे तेजस्वी है रूप तुम्हारे दशो दिशाओं में तुम छाए अपरंपार का पार कौन पाए तीनों लोक व्यथित हुए हैं रूप से चकित हुए हैं देवता रहे शरण तुम्हारी दया करो वैकुंठ बिहारी रुद्र आदित्य यक्ष और अश्विनी करते सब प्रशंसा तुम्हारी देख के रूप विशाल ये सभी हुए भयभीत जगन्नाथ प्रभु विनाशी बन जाओ सबके मीत दाढ़ों से विकराल जो काया प्रलय काल के जैसी राष्ट्र के पुत्र सारे सत्य धर्म के जो हत्यारे काल अग्नि में जलते देखे उनको तुम ही निगलते देखे भीष्म द्रोणा कर्ण से योद्धा करते हैं प्रभु तोबा तोबा तुमको उन्हें चबाते देखा पकड़ पकड़ के खाते देखा भड़की हुई विनाश की ज्वाला बड़े भयानक मुख विकराला दीप पे जैसे पतंग जलते ऐसे देखा सबको मरते मृत्यु का सब ग्रास हुए हैं वैभव सत्यानाश हुए हैं गौरव सब का नष्ट हुआ है देख के मन को कष्ट हुआ है उग्र रूप है महामानव थर थर तुमसे कांपे पुरुष ये रूप निराला है बड़ा ही देने वाला अपरंपार समर्थ तुम्हारी जिससे डरते सब बलकारी अंतर्यामी अनंत रूपा नमस्कार हो दिव्य स्वरूपा सच्चिदानंद आदि करता अर्जुन शत शत वंदन करता कहता हूँ नतमस्तक हो कर काप रहा हूँ प्रभु संभालो दुविधा भव से मुझे निकालो हे अनुपम प्रभाव वाले जगत पिता गुरुदेव निराले प्रलय में ना और डुबो ना शीघ्र नाथ प्रसन्न हो ना क्षमा करो अपराध हमारे वाद विवाद हमारे प्रलय में ना और प्रसन्न होना क्षमा करो अपराध हमारे वाद विवाद हमारे परमाश्रय जगत की दया सिंधु है ना मैं दुर्बल अटकीन हूँ सिर पर रख दो हाथ विनय अर्जुन की सुन भगवान बोले सुन लो धर के जात इन दुष्टों ज्वालामुखी विकराल मैं हूँ उग्र रूप महाकाल मैं हूँ कितने तुम्हारे
जीवित अब ना कोई बचेगा, मृत्यु तांडव खेलो अर्जुन, ये यश तुम ही ले लो अर्जुन। क्षमा न इनको करूं कदाचित, मृत्यु इनकी हो चुकी निश्चित, इसके तुम ही निमित्त हो जाओ। शूर बनो गांडीव उठाओ, द्रोणा भीष्म जयद्रथ सारे, कर्ण दुर्योधन गए हैं मारे, ये मैं जानू या तू जाने, ये भुगतान है नए पुराने। मैंने दी जिन मृत्यु शैया, डूबी है जो पाप की नैया, अब तुम उन पर तीर चला जो देखा हमारा, ये दर्शन अत्यंत दुर्लभ, जब तप दान से भी ना संभव, जो मैं कहता उसको मान, सर्वोत्तम तू उसी को जान, अब तुम मुझ में ही खो जाओ, विश्व रूप में लीन हो जाओ। आज्ञा पालन काम तुम्हारा, करता मैं हूँ नाम तुम्हारा, चतुर भुज भी रूप है मेरा, जानन पाया क्यों मन तेरा, भक्ति युक्त पुरुष के भ्रम में देता तो उठ के कर कर्तव्य तू, बाकी मुझ पर छोड़। अर्जुन बोला प्रभु बतलाओ, मूढ़ मति को ये समझाओ, भजन ध्यान जो मन से करते, लेकिन अन्य भक्त जो दूजे निराकार ब्रह्म को पूजे, सच्चिदानंद का सुमिरन करते, श्रेष्ठ भाव से चिंतन करते, उन दोनों में कौन है उत्तम, कृपा करके कहो पुरुषोत्तम। प्रभु योगेश्वर हंस के बोले, क्या अमृत में आत्मा धोले, भजन मनन जो करते, सगुण रूप है मेरा भजते, योगियों में भी अति है उत्तम, करे जो जीवन मेरे समर्पण, परंतु ध्यान जो मेरा धरके, इंद्रियों को वश में वो करके, सर्वव्यापी ब्रह्म को जाते, मेरी अर्जुन मुझे ही पाते, सब कर्मों को कर मेरे अर्पण, फल से मुक्त करे जो चिंतन, उनका मैं उद्धार हूँ करता, सिंधु से पार हूँ करता, मुझ में यदि निवास करोगे, योग युक्त अभ्यास करोगे, वो भी कम नहीं होगी भक्ति, पाओगे उसी से मुक्ति, अनन्य भाव से शरण में आओ, त्याग से उत्तम शांति पाओ, साधक जो दृढ़ निश्चय वाला, सचमुच मेरा भक्त निराला, लाभ से जो प्रसन्न न होता, हानि में भी जरा ना रोता, द्वेष किसी से कभी न करता, मुझको अति प्रिय है लगता, शुभ अशुभ का हो कर त्यागी, कर्म योग से बन अनुरागी, थोड़े में संतोष जो करता, मेरे प्रेम से झोली भरता, धर्म मई अमृत जो पान करे निष्काम, मेरे परायण होकर वो पहुँचे मेरे काम, गंभीर हो बोले परमेश्वर, शरीर तो है ये एक क्षेत्र, जो इस तत्व को जान है जाता, क्षेत्रज्ञ है कहलाता, क्षेत्रज्ञ जीव आत्मा का नाम, दोष रहित है वो सुख था, क्षेत्र तो है विकारों वाला, क्षेत्रज्ञ शुद्ध स्वच्छ निराला, ऋषियों द्वारा कहा जो जाता, ब्रह्म सूत्र भी जो बतलाता, वेदों से रस जो है रिसता, सत्य में तुमसे कह
रस गंग स्पर्श और शक्ति सुख दुख इच्छा द्वेष चेतना क्षेत्र की हुई है रचना। अहम भाव को दूर भगाना किसी भी प्राणी को न सताना क्षमा भाव वाणी की सरलता बाहर भीतर हो विशुद्धता भोगों में ना हो वे आसक्ति दोष रहित हो सच्ची भक्ति प्रिय प्रिय को एक समझाने मेरा बस वो पहचाने तत्व ज्ञान समझ परमात्मा परमानंद जब देखे आत्मा परम ब्रह्म से जुड़ता रिश्ता सत्य असत ना कुछ भी दिखता हाथ पाव हर ओर है जिसके हर दिशा में मुख है उसके हर ओर है जो कान रखता सृष्टि का करता धरता जानने का है जिसको ज्ञान फिर भी सबसे जो अनजान निर्गुण होकर गुणों को भोगे उसको ही पर ब्रह्म कहोगे चराचर विभूति जिसकी छाया उसकी धूप उसकी वो ही समीप है वो ही दूर वो ही रिक्त है वो भरपूर उत्पन्न और संहार का बल जो अपरंपार धारण पोषण भूतों का करे वही करतार पर ब्रह्म ज्योति की जो ज्योति माया न जिसकी वर्णन होती बोध स्वरूप है उसको जानो हृदय सिद्ध उसे ही मानो कार्यकरण जब उत्पन्न होते उसको ही प्रकृति कहते निर्गुणात्मक जो है पदार्थ उनमें छुपे हैं बड़े ही स्वार्थ अच्छी बुरी योनि के जो कारण मानव समझे जिन्हें साधारण उन सब की है आत्मा साक्षी संतो ये परमात्मा साक्षी जो प्रकृति को पहचाने कर्म कर्तव्य जो अपना जाने जन्म मरण से मुक्ति पाता सच्चिदानंद में लीन हो जाता शुद्ध ही सूक्ष्म बुद्धि द्वारा हृदय पटल जो देखे न्यारा ज्ञान योग है उन्हीं ने पाया कर्म योग की उन पर छाया परंतु कुछ मंद बुद्धि वाले तन के उजले मन के काले ज्ञान की बातें सुन सुना कर तर जाते संसार का सागर सुख दुख जो समभाव से देखे शत्रु को सद्भाव से देखे वो ही अथात भक्त हमारा पाए मेरे प्रेम की धारा कर्म तो सब प्रकृति करती आत्मा तो है अकर्ता रहती भूतों का विस्तार ब्रह्म है साक्षात निराकार ब्रह्म है निर्गुण और अविनाशी होकर हर शरीर के भीतर रहकर ना मैं जागता ना मैं सोता किसी काम में लिप्त न होता गुण अवगुण सब देह के अर्जुन हर्ष विषाद है उसी के कारण मैं तो मन प्रकाशित रखता मानव ही अंधकार में रहता बुरे भले मनोभाव को देखता मैं दिन रे हृदय की ही दुर्भावना जन को करे बेचैन भोले माधव श्री भगवान ज्ञानों में उत्तम है ज्ञान जो है अनुपम सिद्धि देता अर्जुन तेरे सम्मुख कहता किसी ज्ञान का आश्रय लेकर प्रलय का कई तर गए सागर भूल के दुनिया मेरे हो गए मेरे दिव्य तेज में खो गए ब्रह्म रूप ये मूल प्रकृति हर योनि को जन्म है देती जानते हैं ब्रह्म ज्ञानी दो जड़ चेतन का ये संयोग मूर्तियाँ ये सब देहधारी माया प्रकृति की है सारी सत्व गुण रजो तमो गुण दे
जलाही प्रकाश करत है, रजोगुण कामना उत्पन्न करता, कर्म और फल से बांधे रखता, तमोगुण है अज्ञान का दाता, देहधारी को मोहित करता, आलस निद्रा और प्रमाद, तमोगुण के है ये प्रसाद, सत्व गुण है महासुख दाता, रजोगुण है कर्म विधाता, तमोगुण ज्ञान को ढकने वाला, सूरज पर जीव बादल काला, सत्व गुण जो धारण करते उच्च लोकों में वो है जाते, जो रजोगुण नदी में बहते, जो लोक में घूमते रहते, तमोगुण तामस में जो पलते, कीट पशु वो अधम है बनते, तीनों गुणों पर जो छा जाते, सच्चिदानंद भगवान को पाते, सुख दुख एक सम जानने वाले, सोने को मिट्टी मानने वाले, निंदा स्तुति में एक से रहते, मुझे सबसे प्यारे लगते, परम पिता विनाशी के रस का आनंद में, तीनों गुणों के काम की जानो हर गंध में, केशव के फिर शब्द ये गूंजे और भी बातें सुन तू मुझसे, ये संसार रूप जो पीपल को जान तू होके निश्चल, वेद रूप है पत्ते जिसके, कर्म रूप की जड़े है उसके, शब्द रूप तुम डालियां देखो, तीनों गुणों को नसों में परखो, जड़े है अनगिन कितनी गहरी, एक जगाना कभी चुटेरी, हाथ मिले वैराग्य का शास्त्र, काटो इसे तुम ज्ञानी होकर, इसका अंत ढूंढना चाहिए, सच है क्या वो आंकना चाहिए, जड़ों का ये विस्तार है जैसे, आदि पुरुष ओंकार वैसे, मोह अभिमान को जीतने वाले, कामनाओं को त्यागने वाले, हानि लाभ बुरा जो जाते, शाश्वत पद को पावो जाते, परम धाम जो मेरा अर्जुन, वहाँ सत्य का महके चंद, जाकर जहाँ नहीं लौट न होता, ब्रह्मलीन हो बैठ न होता, पांच इंद्रियां छटा ये मन से, ये मेरा अंश सनातन, सदा छुड़ाता है रे अर्जुन, जग को बचाता है रे अर्जुन, पुष्पों से छू जब वायु आती, गंध वहाँ से साथ है लाती, देह का जब जन त्याग है करता, इंद्रिया मन संग ले जाता, जल जो आखिर है बह जाता, धरती पटल सूखा रह जाता, थल कटिका जो गुम हो जाता, वो चेहरा फिर नजर न आता, कोई सखा ना कोई सहेली, ये संसार है एक पहेली, मेरा मेरा तो बहुत है कहते, कोई सदा पर टिक नहीं रहते, हवा के झोंके जैसा ही तू ये जीवन जान, आया कर चला गया घड़ियों का मेहमान, कान नाक और आंख चर्म से, जीभ के रस और नटखट मन से, विषयों का हम भोग है करते, कभी हर्ष कभी सोग है करते, जीवात्मा तो घूमती रहती, देह के भवन बदलती रहती, ज्ञान युक्त है नैन जिनके, कोई इसको देखा करते, परंतु जो है मूढ़ अज्ञानी, अनगिन यत्न करने पर भी ये रहस्य जान न पाते, आवागमन पहचान न पाते, सूरज चंदा और अग्नि का, जगमग तारों की चिमनी का, तेज जो जग प्रकाशित करता, मैं ही व्याप्त रहता, मैं ही जगत का पालन करता, सब भूतों का धारण करता, औषधियां जो कष्ट निवारक, मैं ही हूँ प्रचारक, देहों में मैं प्रविष्ट होता, अन्न पचा संतुष्ट होता, हृदय कमल
का कर्ता मैं ही हूँ, वेदों का ज्ञाता। चर चर है जितने अर्जुन, सब करते मेरा अभिनंदन। तीनों लोक में जो है उत्तम, मैं ही तो हूँ वो पुरुषोत्तम। वायु जो संगीत सुनाती, वे सब मेरी ही है ख्याति। अमृतमय हर वचन है मेरा, ज्ञान का सागर कथन है मेरा। वासुदेव परमेश्वर मैं हूँ, सर्वगुणी सर्वेश्वर मैं हूँ। इस वाणी को जो कोई सुनता, ज्ञानवान कृतार्थ होता। तू भी इसमें खो जा अर्जुन, मेरे समर्पित हो जा अर्जुन। अंबर पर है जो अंबर, दिव्य मेरा ही रूप। मैं ही दिन में रात हूँ, मैं छाया मैं धूप। केशव मुख से ऋषि वाणी, अभय शुद्ध सतगुणी जो प्राणी। ज्ञान योग पे निष्ठा जिनको, उत्तम नर में मानता उनको। जप तप दान कर्म जो करते, इंद्रियों का दमन जो करते। पुण्य हिंसा के जो पुजारी, उन पर कृपा है सदा हमारी। निंदा चुगली क्रोध जो त्यागे, दया धर्म से जो नहीं भागे। वेश रहित जो मन के कोमल, उनमें मेरा तेज है निर्मल। अनुपम देवी संपत्ति वाले, बाटत जो है प्रेम के प्याले। जिन्हें चपलता छू नहीं पाती, छाया मेरी है उन्हें छुपाती। परंतु दंभ अभिमानी क्रोधी, कटुभाषी और निष्ठुर लोभी। आसुरी भाषा बोलने वाले होते हैं, विष घोलने वाले। उनमें सोच आचार न होता, सच का जरा आधार न होता। अल्प बुद्धि कर्म से दूषित, मेरे स्नेह से रहते वंचित। काम वासना जिन पर छाई, नीच कर्मों ने सुद बिसराई। मोह पाशों में बंधे प्राणी, तन और मन से गंदे प्राणी। स्वयं को जो बलवान कहते, औरों का अपमान है करते। यज्ञ दान की चाहे पढ़ाई, मुझ तक उनकी नहीं रसाई। कामी क्रोधी और घमंडी, करे दिखावा सदा पाखंडी। मुझसे बड़ा देश है रखते, स्वयं को ही भगवान समझते। नर्क ज्वाला में जल जाते, पर मगति वो कभी न पाते। झूठी और शान जागो, मैं कहता हूँ सबको जागो। मैं कीरत छोड़ के तू कहना सी, फिर मुझसे बेखट के ले भीत। पापाचारी क्रूर कुकर्मी, आसुरियों के अधर्मी। कभी परम पद पा नहीं सकते, निकट भी मेरे आ नहीं सकते। जग में मारे मारे फिरते, आखिरकार नरक में गिरते। जन्म दोबारा ले जब आते, आसुरियों ही वो पाते। वो नरकों में घूमने वाले, घृणा द्वेष मोह मद मद वाले। सच के बोले कभी न भाषा, झूठ का करते रोज तमाशा। काम क्रोध लोभ के मारे, देख नरक के तीनों द्वारे। दुखी आत्मा को है करते, बार बार है जी कर मरते। जो सिद्धियों का गर्व करते, ज्ञान रहित ही पर्व करते। ऐसे धनी कुटुंब वाले, अंतकरण से होते काले। कार्य कारक तुम जानो,
कर्तव्य करना, ठीक अपनी प्रारब्ध करना, गति जो उत्तम तुमने पानी। कर्म ही मार्ग है कल्याणी, कर्म की राह से भागने वाले, सत्य का दीप त्यागने वाले, स्वयं ही अपने शत्रु होते। बाहर से हंसते भीतर रोते, अर्जुन अपने आप को साधो, जो मैं कहता पल्ले बांधो, धर्म कर्म का नाद बजाओ। कुरुक्षेत्र में तुम डट जाओ, अच्छे कर्म का होता है अच्छा ही परिणाम, इसी कारण तुम आए हो, ये ही तुम्हारा काम। फिर से बोली कुंती नंदन, समझाओ असुर निकंदन, त्याग के शास्त्र विधिया सारी, जप तप करते जो संसारी, स्थिति क्या वो सात्वी की है, राजसी अथवा तामसी है, ये सुन बोले श्री भगवान। ये भी जानने योग्य ज्ञान, अंतकरण मानव का जैसा, श्रद्धा भाव भी होता वैसा, देवताओं को सात्विक पूजे, उनके इष्ट और न दूजे, रजोगुणी यक्षों को धाते, राक्षस उनके मन को भाते, तामसी भूत प्रेत को भजते, जनहित का वो कामन करते, विषय अनुराग कपट में भर के, दया छोड़ अभिमान करके, उग्र रूप तप जो कर लेते, मुझको भी वो कष्ट है देते, सात्विक भोजन खाने वाले, सुख और प्रीत बढ़ाने वाले, मुझको है जी जान से प्यारे, उनको देता फल में न्यारे, रूखे तीखे कड़वे खट्टे, राक्षस को लगते अच्छे, सुख चिंता जो रोग बढ़ाते, राजसी भोजन वो कहलाते, रस रहित अध पकाया बासी, दुर्गंध युक्त के जो अभिलाषी, उनको तामस पुरुष है कहते, मुझसे हर पल दूर वो रहते, के अर्जुन अन होगा जैसा, मानव का मन होगा वैसा, फल से मुक्त यत्न जो करता, वही सच्चा सात्विक होता, फल हेतु तप किया जो जाता, वो तप राजसी ही कहलाता, जिसमें विधि न मंत्र पढ़ते, वो यज्ञ अर्जुन तामसी होते, श्रद्धा रहित यज्ञ पूजा से, मैं हूँ को सुदूर, जहाँ निष्ठा शत भावना, वहाँ है मेरा नूर, गुरु ज्ञानी देवता ब्राह्मण, का जो भाव से करके पूजन, पावनता जीवन में रखते, वही शारीरिक तप है करते, सुखदायक जो बोली बोले, कटु वचन का विष ना बोले, वाचिक तप वो करने वाले, औरों की पीड़ा हरने वाले, शांत चित्त निष्कपट प्राणी, जिन्हें न घेरे आत्मज्ञानी, प्रेम की धारा में जब बहते, उसी को मानसिक तप है कहते, त्याग के फल की इच्छा सारी, तीनों तप जो कर संसारी, सच्चा सात्विक वो कहलाता, धरती पर ही स्वर्ग वो पाता, अपना आदर और बढ़ाई, जिसकी तह में हो समाई, क्षणिक तप तो राजसी होता, उससे प्राप्त कुछ नहीं होता, मूढ़त हट हो जिसके भीतर, छुपे गरज के जिसमें नष्ट, हो अनिष्ट जो करने वाला, तामसी है वो महाविकराला, इसी तरह है अर्जुन प्यारे, दान के भीती रूप है न्यारे, उत्तम जिसमें त्याग भावना, काल समय ना कोई कामना, दूसरा जिसमें फल की इच्छा, लोग कहे हमें दानी अच्छा, तीसरे देना ने
निरादर करके सभी देनी है जी भर के। हे अर्जुन तुम कर्म कमाना, ओम तत्सत रट के ही जाना, सदा तुम्हारा मंगल होगा, रोम रोम ही निर्मल होगा। धर्म युक्त सोच तुम्हारी, लोक पर लोक में हितकारी, साधु तसद भावना मन की, संपत्ति उत्तम जन की। कर्म परायण हो करके धर्म का पालन कर, जग का पालक मैं खड़ा, जग से न तू डर। अर्जुन बोले हे भगवंता, अंतर्यामी अमर अनंता, त्याग और संन्यास तत्व भी जानना चाहता हूँ मैं सब ही। ये सुन बोल पड़े योगेश्वर, मुरलीधर मोहन राजेश्वर, पंडित जन कई गुणी ज्ञानी, से उचारे ये ही वाणी। काम्य कर्म के जो त्यागी, निराकार के जो अनुरागी, साचे वो सन्यासी होते, अजर अमर अविनाशी होते। दूसरे कहते कर्मों का फल, त्याग के मिलती है जो मंजिल, उसी को सच्चा त्याग कहते। ज्ञान के झरनों में वो बहते, कई कर्म में दोष निकाले, कई कर्म के थे मत वाले, यज्ञ दान भी कर्म से होते, ऐसे कर्म धर्म से होते। पुरुष श्रेष्ठ है प्रिय अर्जुन, त्याग का तीन तरह का वर्णन, सात्विक राजस और तामस, जानन पाया है जनमानस। धर्म हित कर्तव्य को निभाना, सच्चाई में को ही जाना, उसके फल का त्याग जो करता, वो ही त्याग सात्विक होता। कर्म को दुख का रूप समझ के, उसे जो त्यागे साधु बन के, ऐसे त्याग को राजस कहते। कर्म योगी ये नहीं करते, मोह के माया जाल में फंस के, नित्य कर्म को जो है तजते, तामस त्यागी वो कहलाते, किसी न गिनती में वो आते। शुद्ध कर्म में लगे जो होते, द्वेष भाव से परे जो होते, संशय ही नव बुद्धि मान, तो सच्चे त्यागी जान। देहधारी तो सदा रहे कर्मों से अनुराग, कर्म का फल जो त्याग दे वही है उत्तम त्याग। अर्जुन सुन ले ध्यान लगा के, कर्म फल होते दिन चर के, इष्ट अनिष्ट मित्र नाम, निर्णय होता प्रभु के धाम। ज्ञान श्रेय और ज्ञाता तीनों, इन्हें कर्म के साधन मानो, सब में प्रभु की ज्योत जो देखे, उसको ज्ञान सात्विक कहते। मन जो एक जगाना टिकता, कई सताएं जन्मे तकता, राजस ज्ञान है नाम उसका, हिम्मत पर खन काम उसका। देह में सदा आसक्त रहे जो, बिना युक्ति के जल में बहे जो, सात्विक अर्थ को जो ना समझे, तामस ज्ञान उसी को कहते। कर्तापन का गर्व जो त्यागे, कर्म समय भीतर से जागे, राग द्वेष जो दूर भगाता, सच्चा सात्विक वो कहलाता। मन इच्छित फल चाहने वाला, गर्व से होता जो मत वाला, हर्ष शोक से युक्त जो होता, उसे है कहते राजस करता। चंचलता है जिन में समाई, औरों की करते जो बुराई, मूर्खता की जो बातें करते, उनको तामस करता कहते। आज तुम मुझसे प्रिय धनंजय, बुद्धि धैर्य का भेद सुन ले, काम आएगा बहुत तुम्हारे, अंतर मन के खुलेंगे द्वारे। जो कर्तव्य करूँ पहचाने, भय अभय के बंधन जाने,
कहते धर्म धर्म का करे न निर्णय जिसका डावा डोल है निश्चय जहाँ तहाँ जो रहे भटकती वो बुद्धि है राजसी होती झूठ को भी सच मानना जिस बुद्धि का काम कहे अधर्म का धर्म जो उसका तामसी राम भरत श्रेष्ठ पांडव नंदन तीन प्रकार के सुख भी दूसन भजन ध्यान जो सेवा करते फिर भी दुख बड़े ही सहते शुरू में विष प्रतीत जो होता अंत में अमृत तुल्य है बनता जो सुख दुख से जन्म है लेता वो ही सच्चा सुख है होता इंद्रियों से जो सुख मिलता पहले सुधा समान है लगता लेकिन जब परिणाम है आता जीवन कांटों से भर जाता जिस भी सुख के भोग के बाद धीरत निद्रा और प्रमाद कुछ ही क्षण जो रहता सुख है उसकी तह में दुख ही दुख है धरती अंबर और पाताल कोई भी युग हो कोई भी काल तीनों गुणों से बच नहीं पाते तीनों उन्हें दिन रात न जाते अंतकरण का निग्रह करना इंद्रियों का नाग को चलना धर्म पालन में कष्ट उठाना बाहर भीतर शुद्ध हो जाना औरों की भूली माफ करना तन और मन को साफ करना सत्य कर्म से ना कतराना ईश्वर को ना कभी भुलाना सच मानो हे अर्जुन प्यारी ये ब्राह्मण के कर्म है सारे शूर वीरता तेज चतुरता क्षत्रिय को है देता दीन के दुख वो जिससे हरता देश धर्म की रक्षा करता सच के नाम न डूबने देता ज्ञान का वृक्षण सूखने देता मानो सच्चा कथन हमारा अर्जुन ये है रूप तुम्हारा समर भूमि में डटे ही रहना युद्ध न करूंगा कभी न कहना गोपालन व्यापार किती वेशों का है काम तीनों वर्णों की सेवा लिखी शूद्र के नाम जो भी स्वाभाविक कर्म है करते नहीं लक्ष्य से पीछे हटते सिद्धि प्राप्त कर वो लेते धर्म का भर वो लेते जगत रचैया जो परमेश्वर राज है जिसका सृष्टि ऊपर उसे जो पूजे कर्मों द्वारा वो सिद्धि का लूटे नजारा निष्ठा से जो कर्म कमाते कर्म से अपना धर्म निभाते उनको पाप कभी ना लगता से मैं प्रसन्न रहता सहज कर्म में दोष छुपाओ फिर भी उससे दूर न जाओ कुंती लाला ये ही धर्म है अधिक है पुण्य पाप कम है नियमित भोजन करने वाला वाणी और मन जीतने वाला इंद्रियां जो वश में करता उसको मैं हर ठोर मिलता हो जो कोई एकांतवासी प्रभु अनुरागी दृढ़ विश्वासी काम क्रोध अभिमान जो छोड़े वो ही ब्रह्म से नाता जोड़े हर्ष शोक की जिसे न चिंता समदर्शी जो हो कर जीता डोरी मुझको सौंप जो देता सच्चिदानंद को पावो लेता की भाव प्रसन्न चित वाला कर्म में देखे मेरा उजाला शुद्ध तमन की जो नहीं होता शपद उसे प्राप्त होता मुझ में स्थिर कर अपने मन को करके करता आस्था धन को मुझे ही अर्पण जो कर जाता दुर्गम कष्टों से तर जाता रहे यदि अभिमान से संचित नष्ट हो जाना तेरा निश्चित अब जो बोली युद्ध करूंगा मैं तुम्हारे साथ रहूंगा हर प्राणी के हृदय में
से कोई शब्द न कहना, कठपुतली बन नाचते रहना। ये जो प्राणी जीता मरता, मैं ही हूँ नित लीला करता। दुख सुख हानि लाभ छोड़ो, मोह पाश की कड़ियाँ तोड़ो। मुझ में हो जा लीन अर्जुन, मुझ में रख तू यकीन अर्जुन। मैं ही खिलौने घड़ने वाला, जोड़ जोड़ के तोड़ने वाला। कब है किससे क्या करवाना, मेरी माया को किसने जाना। आज जो दिखता कल न रहेगा, घड़ी न रहेगी पल न रहेगा। बंधु सखा सब रिश्ते नाते, तो है मौसम आते जाते। असहाय है नश्वर नर्तन, जग का नियम है ये परिवर्तन। तूने काग्रे चित से सारा लिया उपदेश हमारा। अर्जुन बोला हे योगेश्वर, बड़ा अनुग्रह की ना मुझ पर। नष्ट हुआ ज्ञान कटेरा, गया अंधकार का घेरा। अब जो कहोगे वही करूँगा, कुरु भूमि से नहीं टलूंगा। जिसमें केशव आपकी इच्छा, जो भी होगा होगा अच्छा। क्या है पाना क्या है खोना, आप जो चाहेंगे वो होना। दिशाहीन ने दिशा है पाई, उड़ गई ब्रह्म की बदरी छाई। हे प्रभु माधव कृष्ण गोपाला, नाम तेरा निर्दोष निराला। गीता रूप जो सुता पिलाई, जन्म जन्म की प्यास बुझाई। पतित पा